लोग अभी रेडी होके निकल रहे हैं कहीं घूमने के लिए। कहीं घूमने पता नहीं, इधर आसपास क्या क्या है देखते हैं और आप सब ब्लॉग में बने रहिए, फिर पता चलेगा हम लोग कहाँ जाएंगे, क्या करेंगे क्या नहीं। तो तब तक के लिए आप स्टे ट्यून्ड। तो गाइस मैं अंदर जाके पूजा करके आराम से आ गई हूँ अपने रूम में। अभी गाड़ी में बैठ के आराम से बहुत घूम रही हूँ। तो गाइस मेरा नाश्ता 2 समोसा और 2 पूरी। अब मैं अपना पेट पूजा करने वाली हूँ। टेस्टी टेस्टी नाश्ता। और ये रहा इसका नाश्ता, ये अपना 2 समोसा और कुछ प्याज वगैरह। तो गाइस मैं अभी अपना नाश्ता करने वाली हूँ। जल्दी जल्दी खा लेती हूँ क्योंकि बहुत तेज भूख लगी है मेरे को। खा के मैं आप सबसे मिलती हूँ। ओके तो गाइस आप सब देख सकते हो कितना जंगल है इधर, और हम लोग कहाँ जा रहे हैं आप सबको आगे जाके पता चल जाएगा। तो तब तक के लिए देखते रहिए ये सब, और क्या और कुछ नहीं, जंगल ही जंगल है बस, और कुछ भी नहीं। वन और नदी झरना और मैं मनुष्य और मैं ये मैं और मैं हम का मतलब पता है? बकरी हाँ बकरी मेमना। तो गाइस हम लोग अभी यहाँ पे पहुँच गए और हम लोग अभी अपना खाना वाना मस्त बनाएंगे। उसके बाद यहाँ से गाड़ी लेके, मतलब हम लोग जो गाड़ी लेके आए उसमें हम लोग नहीं जा सकते, इधर से गाड़ी अपना रखना पड़ेगा यहाँ पे। फिर यहाँ से उन लोग की तरफ से जो गाड़ी है उसी में जाना पड़ेगा। पहले हम लोग खाना वाना बना लेते, खाना खा लेते, ठूस लेते, पेट पूजा कर लेते हैं। उसके बाद हम लोग जब जाएंगे तब आप सबको मिलाती हूँ और वहाँ का नज़ारा दिखाती हूँ, और अभी जो कर रहे हैं उसका भी नज़ारा दिखाती हूँ। ठीक है तो गाइस मैं जा रही हूँ पानी लाने के लिए। हम लोग अभी बिरयानी बनाएंगे, वेज बिरयानी। तो पहले पानी ले आती हूँ, ऐसा करके ला दूँगा पानी। गाँव में जैसे नहीं आते लोग, गाँव के लोग जैसे पानी लेके आते हैं वैसे लेके आओ। और हम लोग पानी कहाँ से लेके जाएंगे? बकरी ढूंढ रहा है, किधर से आवाज आ रहा है? इधर एक बकरी है। तो गाइस मैं पानी भर रही हूँ, अब मैं पानी लेके जा रही हूँ। पता नहीं मैं नीचे ना गिर जाऊँ, पानी मेरे ऊपर ना गिर जाए। बहुत मुश्किल है गाइस पानी लेके आना।
मिनट आएगा। बस कर्सल चला दो और कुछ काम नहीं है तेरा। गाइस आप सब देख सकते हैं यहाँ पे कितना भीड़ जमा हुआ है, मतलब अंदर जाने के लिए। क्या चल रहा है इधर? झगड़ा किस चीज का? गाड़ी में। तो गाइस फाइनली हम लोग को गाड़ी मिल गया है अंदर जाने के लिए, और हम लोग अभी अंदर जाएंगे। और बहुत स्ट्रगल करना पड़ा अभी इधर। इधर ये सब सारे गाड़ियाँ तो चार में बैठा है। तो गाइस अभी बैठे बैठे हम लोग बोर हो रहे थे, तो मैं अभी पॉपकॉर्न निकाली खाने के लिए। अब मैं खा लूँगी थोड़ा, तो मैं अभी खा रही हूँ अच्छे से आराम से पेट भर के। ये खाऊंगी तो भूख लगी बहुत है, खा लूँगी पेट भर लूँगी, फिर जाऊँगी आराम से बिरयानी खाऊंगी। गैस हम लोग का गाड़ी स्टार्ट हो गया है और हम लोग अभी निकल गए हैं। गाइस देखो इधर अभी भीड़ है, मतलब भीड़ कम ही नहीं होता है इधर। आराम से चलने लगे, भीड़ कभी भी कम नहीं होगा। पूरा उल्टा का उल्टा ही है, क्योंकि कभी ठीक नहीं हो सकता। प्लास्टिक मुक्त किंतु लोक को सुविधा दबार ना ना देवकुंड का बारिश का मौसम हो चुका है और हम लोग अभी इधर एंट्री कर रहे हैं और मस्त नज़ारा है यहाँ से। और कुछ नहीं, बस देखते रहो, एंजॉय करो और क्या। एकदम फोटो हम लोग अभी इधर पहुंच गए हैं। हम लोग को वो उतार दिया उधर ही और हम लोग यहाँ पे घूम के अपना मस्त एंजॉय करेंगे। और मेरा ड्रेस एकदम कीचड़ कीचड़ हो गया क्योंकि मैं वैसे भी येलो कलर का पहन के आई थी। मेरे को थोड़ी पता था आज बारिश होगा बोल।
तो गाइस हम लोग घूम घाम के आगे नीचे और अपने गाड़ी के पास अभी जाएंगे और उधर से निकल जाएंगे, ठीक है। तो गाइस हम लोग आके अपने अपने रूम में एंटर कर गए क्योंकि मैं बहुत थक चुकी हूँ और मेरे पास इतू सा भी पेशेंस नहीं है कि मैं अब ब्लॉग बनाऊँगी। तो आज का ब्लॉग यहीं तक था और कल मिलते हैं और एक नई ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए टाटा, गुड नाइट, टेक केयर, बाय, स्वीट ड्रीम एंड प्लीज़ बहुत सारे प्यार देते, ठीक है।